बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं होम्योपैथिक डॉक्टर अब्दुल सत्तार शरीफ। आप मेरा आवर हेल्थ चैनल देख रहे हैं। मैं आप सबको अपने यूट्यूब चैनल में वेलकम कहता हूं। मैं आपके साथ अक्सर हेल्थ टिप्स शेयर करता हूं। आज हम बात करेंगे खांसी के बारे में, स्पेशली बच्चों की खांसी के बारे में। विंटर स्टार्ट होते ही अक्सर बच्चे खांसी का शिकार हो जाते हैं। पेरेंट्स भी बच्चों की इस बीमारी की वजह से परेशान रहते हैं। याद रखें, ठंडी के मौसम में बच्चों को खांसी का हो जाना एक आम बात है। आज की इस वीडियो में मैं आपको खांसी की 5 बेहतरीन होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में बताऊंगा। उससे पहले दोस्तों, मेरी हमेशा की तरह आपसे एक रिक्वेस्ट, अगर आपने मेरा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें और बेल के इस बटन को ज़रूर प्रेस करें। इंशाअल्लाह मेरा ये चैनल आपकी सेहत की बेहतरी में मुआवन साबित होगा। चलिए अब मैं आपको होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में बताता हूँ। नंबर 1 पे जो दवा है दोस्तों, वो है एकोनाइट। एकोनाइट खुश्क और ठंडे मौसम की दवा कहलाती है। अगर बच्चे को ठंड लगने की वजह से खुश्क खांसी हो, खुश्क और ठंडी हवाओं से बच्चे की तकलीफ में इजाफा होता हो, तो दवा होगी एकोनाइट। ये दवा आप 30 पोटेंसी में लें। इस दवा के 1 से 2 कतरे 1 चम्मच पानी में मिलाकर दिन में 3 बार बच्चे को इस्तेमाल करवाएं। नंबर 2 पे जो दवा है वो है ब्रायोनिया। अगर बच्चे को खुश्क खांसी हो, बार बार बच्चा पानी मांगता हो, खांसी की आवाज़ ऐसे हो जैसे चेस्ट में खुश्क बलगम चमटा हुआ हो, तो इस कंडीशन में दवा होगी ब्रायोनिया। ये दवा भी आप 30 पोटेंसी में बच्चे को दिन में 3 से 4 बार इस्तेमाल करवाएं। नंबर 3 पे जो दवा है वो है एपिकॉग। अगर बच्चा खांसी करते करते वोमिट कर दे, उल्टी कर दे और उसके साथ आंखों से पानी आता हो, तो दवा होगी एपिकॉग। ये दवा भी आप 30 पोटेंसी में दिन में 3 से 4 बार इस्तेमाल करवा सकते हैं। नंबर 4 पे जो दवा है वो है डोरोसिरा। दोस्तों याद रखें, डोरोसिरा खांसी की बेहतरीन दवा है। अगर बच्चा दिन में ठीक रहे, सिर्फ रात को खांसी करे, तो याद रखें डोरोसिरा 30 की एक खुराक से आपका बच्चा मुकम्मल सेहतयाब हो जाएगा। नंबर 5 पे जो दवा है वो है एंटमटॉट। अगर खांसी खड़कने वाली हो, जिसे हम रैटलिंग कफ भी बोलते हैं, चेस्ट बलगम से भरा हुआ हो, जब बच्चा खांसी करता हो तो चेस्ट से बलगम के खड़कने की आवाज़ आती हो, तो इस कंडीशन में दवा होगी एंटमटॉट। ये दवा भी आप 30 पोटेंसी में दिन में 3 से 4 बार बच्चे को इस्तेमाल करवाएं। दोस्तों, मैंने आपको 5 बेहतरीन होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में बता दिया है। अगर आपके बच्चे को खांसी हो तो आप अलामात के मुताबिक इन दवाओं में से कोई दवा इस्तेमाल करवाएं। इंशाअल्लाह आपका बच्चा ज़रूर सेहतयाब हो जाएगा। अगर आपको दोस्तों मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक ज़रूर करें, अपने जानने वालों के साथ शेयर ज़रूर करें, ताकि सबको इसका फ़ायदा हो सके।